गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, आई एम योर टीचर हेमलता यादव एंड आई एम टुडे गोइंग टू एक्सप्लेन यू वन मोर प्रैक्टिस पेपर ऑफ क्लास 12 बायोलॉजी. फ्रॉम फ्यू डेज आई वॉज लिटिल बिजी, सो आई वॉज नॉट ऑन एक्टिव ऑन द यूट्यूब चैनल. आई वॉज बिजी विद द बायोलॉजी प्रैक्टिकल्स ऑफ बोर्ड्स, सो आई गॉट अ गुड लर्निंग एक्सपीरियंस फ्रॉम देयर. एंड इवन आई ऑल्सो was busy with some other tasks at hand. So now I'm again with you in your learning. And I am today explaining an unsolved paper of class 12 biology. Sample paper it is. So I'm going to share the screen with you and we will be discussing the answers to the questions. I'm sharing the screen with you. The paper pattern is the same, which you know that the section A is consisting of 16 MCQ questions. In section B will consist of the 2 mark questions of 5 questions of 2 marks, and then section C will consist of 3 mark question. Section D will have 2 case-based study question and 4 marks each. Section E will have 3 questions of 5 marks each. There is no overall choice. This is the paper pattern which is in front of you. Now, first question is column 1 and column 2. So you have to match the column. Baculovirus, methanogens, glomus, and anovina to be matched with column 2. Baculovirus, आप किससे match करेंगे? तो आपको सबसे important वही लग रहा है कि इसमें तो वो ऑप्शन ही नहीं है, मैं किसको बैक्यूलोवायरस को मार्क करूँ. तो ऑप्शन इज गिवन द फिफ्थ पार्ट, IPM program, integrated pest management. Methanogens, you will be matching it with the methanogens with the biogas plant, क्योंकि methane produce करते हैं वो. Glomus species with mycorrhiza, anovina with nitrogen fixing cyanobacterium. तो answer आपका B हो जाएगा. Your answer will become B. A5, B4, C2 and D1. Now moving to the next question. We can see the next question. I'm sharing the screen with you. This is the next question. The theory of evolution supported by the experiment conducted by the Pasteur is spontaneous generation theory. Life comes from pre-existing life. A, biogenesis of life. Big Bang theory. So life comes from the pre-existing life. This will be your answer. And the question two answer will become the B. फर्स्ट का भी आंसर आपका बी था, सेकंड का भी आंसर आपका बी है. तो नाउ वी विल मूव टू क्वेश्चन नंबर थ्री. आफ्टर दैट क्वेश्चन नंबर थ्री, लेट अस सी व्हाट इज द क्वेश्चन. इन एंजियोस्पर्म्स आफ्टर डबल फर्टिलाइजेशन व्हाट विल हैपन. द जायगोट एंड द प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस स्टार्ट डिवाइडिंग साइमल्टेनियस. बोथ द जायगोट एंड प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस सेल अंडरगो पीरियड ऑफ रेस्ट बिफोर दे स्टार्ट डिवाइडिंग साइमल्टेनियस. Primary endosperm cells start dividing to form endosperm before the zygote start dividing. The zygote start dividing before the primary endosperm nucleus. So what will be the answer? You should know that primary endosperm nucleus ही सबसे पहले divide करेगा, because उसको nutritive tissue बनाना है. दो endosperm कहलाता है. किसके लिए बनाता है वो? Zygote के लिए. So, इसमें सबसे सही ऑप्शन जो है वो है आपका द सी ऑप्शन. सो थर्ड क्वेश्चन, द करेक्ट ऑप्शन इज सी, दैट द जाइगो द प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस स्टार्ट डिवाइडिंग टू मेक द प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल एंड एंडोस्पर्म बिफोर द जाइगोट स्टार्ट डिवाइडिंग. तो सी ऑप्शन करेक्ट होगा. नाउ फोर्थ, अ बॉटनिस्ट स्टडिंग विस्टा कॉमन पैंसी
Notice that one of the two flower types with red withered and developed no further due to some unfavorable conditions, but the other flower type on the same plant survived and it resulted in an assured seed set. सो विस्टा कॉमन पैंसी को एक बॉटनिस्ट स्टडी कर रहा था, उसने देखा कि कुछ फूल तो टूट गए हैं और कुछ फूलों में बीज भी बन गए हैं और उनके अंदर आराम से उसके अंदर फर्टिलाइजेशन भी हुई है और फूल बन गए हैं. तो द फ्लावर टाइप विच सर्वाइव्ड इज क्लेस्टोगैमस एंड इट ऑलवेज एग्जिबिटेड ऑटोगैमी. पहला आंसर, पहला ऑप्शन ये है. सेकेंड है, फ्लावर टाइप विच सर्वाइव्ड इज चेस्मोगैमस एंड इट्स ऑलवेज एग्जिबिट चीथनोगैमी. सी है, द ब्लोअर टाइप विच सर्वाइव्ड इज क्लेस्टोगैमस एंड द एग्जिबिट बोथ ऑटोगैमी एंड चीथनोगैमी. तो लोअर टाइप में जो फूल थे वो क्लेस्टोगैमस थे और उन्होंने दोनों, उनमें दोनों हो सकता है ऑटोगैमी चीथनोगैमी. द फ्लावर टाइप विच सर्वाइव्ड इज चेस्मोगैमस नेवर एग्जिबिट. तो इसमें करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, जो फ्लावर टाइप जो फ्लावर टाइप आपका क्लास्टोगैमस था, ए जो आपका ऑप्शन है वही करेक्ट होगा, क्योंकि जो शोर्ड सीड सेट उसमें बात कही गई है वो उसी में होता है जो फूल बिल्कुल बंद होते हैं, क्लास्टोगैमस फ्लावर्स होते हैं. अशोर्ड सीड सेट की बात कही गई है कॉमन पैंसी में, तो ऑटोगैमी को ही प्रमोट करता है वो. दिस विल बी द करेक्ट आंसर. सो द फोर्थ ऑप्शन विल बी ए. नाउ कमिंग टू फिफ्थ क्वेश्चन. फिफ्थ क्वेश्चन पे हम आ जाएंगे. कंसेंट्रेशन ऑफ विच ऑफ द फॉलोइंग सब्सटेंस विल डिक्रीज इन द मैटरनल ब्लड एज इट फ्लोस फ्रॉम एम्ब्रियो टू प्लासेंटा थ्रू द अम्बिलिकल कॉर्ड. जब अम्बिलिकल कॉर्ड से प्लासेंटा मदर से बेबी को ब्लड जाएगा तो वो उसकी कंसेंट्रेशन डिक्रीज एम्ब्रियो टू प्लासेंटा जाने से अम्बिलिकल कॉर्ड के थ्रू किस चीज की कंसंट्रेशन कम हो जानी चाहिए, क्वेश्चन पूछ रहा है. तो आंसर देखेंगे हम यहाँ पर क्या आंसर हो सकता है, ऑप्शंस देखेंगे. व्हाट विल बी द ऑप्शंस आर गिवन, व्हाट इट विल डिक्रीज. ऑप्शंस आर गिवन द ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, अमीनो एसिड, यूरिया. सो आपको पता है जब वो एम्ब्रियो से मदर की तरफ जाएगा तो वो एम्ब्रियो उसमें वेस्ट भी रिलीज करता है, तो जाता हुआ ब्लड कार्बन डाइऑक्साइड में लेवल, ऑक्सीजन लेवल में कम होगा और यूरिया के और अमीनो एसिड्स के लेवल में कम होगा. ऑक्सीजन एंड अमीनो एसिड्स के लेवल में कम होगा तो हम देखेंगे उसको. द करेक्ट ऑप्शन विल बी ऑक्सीजन, इट शुड बी लेस इन ऑक्सीजन एंड अमीनो एसिड. सो फर्स्ट एंड सेकेंड विल बी द आंसर, ए ऑप्शन विल बी करेक्ट. द फिफ्थ क्वेश्चन, ए ऑप्शन विल बी करेक्ट. So now moving to the next question, we will see what is the next question. Identify the correct match to free living nitrogen fixing bacteria Frankia.
So, Frankia, free living nitrogen fixing bacteria, Frankia, identify the correctly matched, आपको identify करना है. Second is free living nitrogen fixing bacteria, cyanobacteria, free living anisospirillum, symbiotic fungus, glomus, and mycorrhiza nostoc. So, how will you identify the correct option? The symbiotic fungus is glomus. This is the correct option. So C will be the correct option because free living bacteria, cyanobacteria, Frankia नहीं होता, वो भी किसी ना किसी रूट स्टेम में, लीफ में, नोड्यूल्स में रहता है. और फ्री लिविंग नाइट्रोजन फिक्सिंग साइनोबैक्टीरियम एजोस्पायरलम नहीं है, क्योंकि एजोस्पायरलम फ्री लिविंग नाइट्रोजन फिक्सिंग साइनोबैक्टीरियम नहीं है, सिंपल बैक्टीरियम है. एजोस्पायरलम तो है, बैक्टीरिया तो है, एजोस्पायरलम फ्री लिविंग भी है, नाइट्रोजन भी फिक्स करता है, बट वो साइनोबैक्टीरिया नहीं है. तो इसका सही ऑप्शन सिर्फ सी ही आएगा, सिम्बायोटिक फंगस ग्लोमस. इन द इलस्ट्रेशन गिवन बिलो ऑफ अ सिंप्लीफाइड फूड वेब ऑन एन आईलैंड, द एरोज इंडिकेट द डायरेक्शन ऑफ द एनर्जी फ्लो एंड द रोमन नंबर इंडिकेट द स्पीशीज विद इन द फूड वेब. एट विच ट्रॉफिक लेवल्स डज द स्पीशीज एट फंक्शन. जो स्पीशीज एट दी हुई है वो कौन से ट्रॉफिक लेवल पे आपको पहचानना है डायग्राम में फूड वेब के. ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं, सेकंड, थर्ड कंज्यूमर प्रोड्यूसर्स एंड फर्स्ट कंज्यूमर्स प्रोड्यूसर्स, सी इज द प्रोड्यूसर एंड डी इज द थर्ड एंड फोर्थ कंज्यूमर. एंड आप यहाँ पर वो फूड वेब देख सकते हो जो यहाँ पर इन्होंने क्वेश्चन में दिया हुआ है, और आपको वो बताना पड़ेगा कि कौन से क्वेश्चन किसकी बात हो रही है, कौन से लेवल की बात हो रही है. हाँ थैंक यू. यहाँ पे आपको कौन से कंज्यूमर की बात हो रही है ढूंढना पड़ेगा. तो हमें बताना है कौन सी स्पीशीज हमें बतानी है, वो हमें ढूंढनी पड़ेंगी रोमन नंबर्स में. एट विच ट्रॉफिक लेवल द स्पीशीज एट फंक्शन, एट के बारे में बताना है हमें. तो एट की पोजीशन हम पहले सर्च करेंगे, क्या है एट की पोजीशन. एट, सो एट कौन से लेवल पे है दैट वी विल सी. फर्स्ट और सेकंड उन्होंने कहा है प्रोड्यूसर्स हैं, तो फर्स्ट एंड सेकंड आर प्रोड्यूसर्स, सो दे आर ये कनेक्टेड टू सेवेंथ एंड फोर्थ, एंड देन सेवेंथ इज कनेक्टेड टू फोर्थ एट्थ, एंड देन इट्स कनेक्टेड टू एट्थ इज कनेक्टेड टू नाइन्थ ऑल्सो. सो द एट्थ कैन बी टर्शरी और द फोर्थ कंज्यूमर, इट कैन बी थर्ड और द फोर्थ कंज्यूमर. डी कैन बी द आंसर, द करेक्ट ऑप्शन शुड बी डी. नाउ कमिंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन. एसिम्प्टोट इन द लॉजिस्टिक कर्व इज ऑब्टेन्ड व्हेन. एसिम्प्टोट कब लॉजिस्टिक कर्व में आता है. द वैल्यू अप्रोचेस टू जीरो, द वैल्यू ऑफ के इज इक्वल टू एन, द वैल्यू ऑफ के इज ग्रेटर देन एन, द वैल्यू ऑफ के इज लेस देन एन. कब आता है एसिम्प्टोट? जब वैल्यू अप्रोचेस टू जीरो होती है, द वैल्यू अप्रोचेस टू के की बराबर होती है. द वैल्यू ऑफ के इज इक्वल टू एन, जब वैल्यू कैरिंग कैपेसिटी के बराबर हो जाती है तब एसिम्प्टोट आता है.
रिपीटेड सैटेलाइट्स डीएनए इज सेपरेटेड फ्रॉम द बल्क जीनोमिक डीएनए फॉर जेनेटिक एक्सपेरिमेंट्स बाय। हम रिपीटेटिव सैटेलाइट डीएनए को बल्क जीनोमिक डीएनए से कैसे अलग कर सकते हैं, ये पूछा गया है क्वेश्चन में। तो हम जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस से, इल्यूशन से, डेंसिटी ग्रेडियंट सेंट्रीफ्यूगेशन से, क्रोमेटोग्राफी से कैसे अलग करते हैं रिपीटेटेड डीएनए सेगमेंट्स को। सो वी सेपरेटेड बाय डेंसिटी ग्रेडियंट सेंट्रीफ्यूगेशन सी। विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट। पेशेंट्स हु हैव अंडरगॉन सर्जरी आर गिवन मॉर्फिन एज पेन किलर। किन पेशेंट्स को हमने सर्जरी के दौरान मॉर्फिन दिया पेन किलर्स के फॉर्म में, तो इसमें से कौन कौन सा इनकरेक्ट है। हमारे पास कुछ सिचुएशंस दी हुई हैं, हमें बताना है विच वन इज इनकरेक्ट। तो सर्जरी के दौरान तो हमें पेशेंट को मॉर्फिन देना ही पड़ता है, बिकॉज मॉर्फिन इज अ ड्रग विच इज अ पेन किलर, एक्टिंग एज अ पेन किलर टू अस। सो वी प्रोवाइड मॉर्फिन टू द पेशेंट्स, एंड तो ये करेक्ट हो गया। हमें इनकरेक्ट पूछा है इस क्वेश्चन में। मेलिग्नेंट ट्यूमर एग्जिबिट द प्रॉपर्टी ऑफ मेटास्टेसिस। मेलिग्नेंट ट्यूमर्स मेटास्टेसिस की प्रॉपर्टी को एग्जिस्ट करते हैं, तो ये भी करेक्ट है। हीरोइन एक्सेलरेट द ब्रेन फंक्शन, हीरोइन ब्रेन फंक्शन को एक्सेलरेट करती है, तो ये इनकरेक्ट है, क्योंकि वो पेन किलर है, तो उसको ब्रेन फंक्शंस को थोड़ा सा डिप्रेस करना पड़ेगा ताकि पेन महसूस नहीं हो। तो सी विल बी द करेक्ट ऑप्शन ऑफ द 16th ऑफ द क्वेश्चन 11। नाउ कमिंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन एमसीक्यू। अ ड्रग अ फ्रॉग दैट फीड्स ऑन द इंसेक्ट, इट इज क्वेश्चन नंबर 12। फ्रॉग दैट फीड्स ऑन इंसेक्ट विच इन टर्न फीड ऑन प्लांट इज अ फ्रॉग, जो कि एक इंसेक्ट को खाता है जो कि प्लांट को खाता है इंसेक्ट। तो फ्रॉग किस तरह का कंज्यूमर हो गया, प्राइमरी कंज्यूमर हुआ, प्राइमरी कार्निवोर हुआ, सेकेंडरी कार्निवोर हुआ, या टर्शरी कार्निवोर हुआ। तो प्राइमरी कंज्यूमर हमें पता है हर्बीवोर होते हैं, और हर्बीवोर यहाँ पर इंसेक्ट है, और जो हर्बीवोर को खाते हैं वो सेकेंडरी कंज्यूमर होते हैं, और वो सेकेंडरी वो प्राइमरी कार्निवोर होते हैं। तो फ्रॉग प्राइमरी कार्निवोर है यहाँ पर, सो इट विल बी अ प्राइमरी कार्निवोर। सो दिस इज बी विल बी द करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 13 to 16 असर्शन रीजन दिए हुए हैं, आपको इसके हिसाब से चुनना है। यहाँ पर बोथ ए एंड आर ट्रू और आर करेक्ट एक्सप्लेनेशन होगा, तो आप ए चुनोगे आंसर ऑप्शन में। अगर ए और आर सही तो है, पर आर उसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है, तो आप बी चुनोगे। ए ट्रू है और आर फॉल्स है, तो आप सी चुनोगे, और ए फॉल्स है आर ट्रू है, तो आप डी चुनोगे। तो आपका असर्शन दिया हुआ है, पार्चुरेशन इज इंड्यूस्ड बाय कॉम्प्लेक्स न्यूरोएंडोक्राइन मैकेनिज्म। जो पार्चुरेशन है यानी डिलीवरी जब होती है, तो वो एक इंड्यूस होता है, स्टार्ट होती है नर्वस सिस्टम और एंडोक्राइन मैकेनिज्म की वजह से। रीजन आर जो है, एट द एंड ऑफ द जेस्टेशन पीरियड द मैटरनल पिट्यूटरी रिलीजेस प्रोलैक्टिन विच कॉजेज यूटराइन कंट्रैक्शंस। तो जैसे ही जेस्टेशन पीरियड खत्म होता है, तो मैटरनल का पिट्यूटरी प्रोलैक्टिन रिलीज कर देता है, जो यूटराइन कॉन्ट्रैक्शन को बढ़ाता है। तो यहाँ पर रीजन गलत दिया हुआ है, रीजन इज फॉल्स, बिकॉज पिट्यूटरी से, मैटरनल पिट्यूटरी से ऑक्सीटोसिन रिलीज होता है, और ऑक्सीटोसिन ही यूटराइन कॉन्ट्रैक्शन को बढ़ाता है। तो यहाँ पर हम देंगे इसमें सी ऑप्शन, बिकॉज यहाँ पर ए तो ट्रू है बट रीजन फॉल्स है। 13th का हम सी ऑप्शन करेक्ट आंसर में देंगे, ए इज ट्रू बट आर इज फॉल्स। 14th क्वेश्चन अब हम डिस्कस कर रहे हैं। असर्शन है डायहेब्रिड क्रॉस में जो मॉर्गन ने कंडक्ट किया था ड्रोसोफिला का, रिजल्ट डेविएट हुआ मेंडल से। मॉर्गन के क्रॉस का रिजल्ट मेंडल के क्रॉस से अलग आया, क्योंकि मेंडल का क्रॉस हो सेम डिफरेंट डिफरेंट क्रोमोसोम पे प्रेजेंट जीन्स को शो करता था, और डोमिनेंस पे वो उसने सेक्स लिंक कैरेक्टर्स को नहीं पढ़ा था, जबकि मॉर्गन ने तो ड्रोसोफिला पे काम किया था और उसने सेक्स लिंक कैरेक्टर्स को भी पढ़ा था। रीजन द जेनस स्टडीड बाय मॉर्गन इन द ड्रोसोफिला, जो जीन्स हम रीजन दिया हुआ है, जो जीन्स मॉर्गन ने स्टडी करी थी ड्रोसोफिला में, वो लिंकेज शो करती थी और वो सेग्रीगेट नहीं होती थी इंडिपेंडेंटली ऑफ ईच अदर।
यहाँ पर आपका ए ऑप्शन करेक्ट आएगा, बिकॉज दोनों ही करेक्ट हैं. यही रीजन था क्योंकि जो ड्रोसोफिला ने के लिए मॉर्गन ने जीन चुनी थी वो लिंकेज शो करती थी, तो वो सेग्रीगेट नहीं होती थी, इसी वजह से मेंडल के रिजल्ट से यहाँ रिजल्ट डेविएट होता था. 15th क्वेश्चन, असम्पशन रेट्रोवायरस आर द यूज्ड एफिशिएंटली एज अ वेक्टर इन द डीएनए टेक्नोलॉजिकल एक्सपेरिमेंट. रेट्रोवायरस को हम डीएनए आरडीएनए टेक्नोलॉजी के एक्सपेरिमेंट्स में यूज करते हैं, और रीजन क्या दे रखा है, दैट एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमरफेशियंस इज द मोस्ट कॉमनली यूज वेक्टर फॉर ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ प्लांट सेल्स. एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमरफेशियन बहुत ज्यादा ही हम यूज करते हैं ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ प्लांट सेल्स के लिए. तो दोनों स्टेटमेंट ट्रू तो हैं, बट जो रीजन है वो असर्शन वाली स्टेटमेंट का करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है, तो हम इसमें बी ऑप्शन चुनेंगे, बिकॉज बोथ आर करेक्ट बट रीजन इज नॉट करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ए. नाउ 16th क्वेश्चन, असर्शन व्हेन सम एक्सोटिक स्पीशीज आर इंट्रोड्यूस्ड इनटू अ ज्योग्राफिकल एरिया दे बिकम इनवेजिव एंड स्टार्टेड स्प्रेडिंग फास्ट कॉज डैमेज टू द नेटिव स्पीशीज. जब कुछ नई स्पीशीज को हम किसी ज्योग्राफिकल एरिया में लाते हैं तो वो इन्वेजिव हो जाती हैं, स्प्रेड होने लगती हैं बहुत जल्दी जल्दी, और वो डैमेज भी कर देती है नेटिव स्पीशीज को क्योंकि उनके खुद के कोई प्रिडेटर नहीं होते. द न्यू ज्योग्राफिकल एरिया इन्वेडेड बाय द स्पीशीज डज नॉट हैव देयर नेचुरल प्रिडेटर. तो यहाँ पर रीजन जो दिया वो भी करेक्ट दिया हुआ है, तो ए ऑप्शन विल बी द आंसर. द असर्शन द रीजन बोथ आर करेक्ट एंड देयर इज अ करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ रीजन इज अ करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ असर्शन. विल गो विद ए फॉर द 16th आंसर. नाउ कमिंग टू सेक्शन बी. सेक्शन बी में क्वेश्चंस जो दिए हैं हम उन्हें हम डिस्कस करेंगे. 2 मार्कर क्वेश्चंस हैं ये, और आई होप आपको समझ में आया. व्हाई डज अ सन ऑफ अ कैरियर मदर एंड अ नॉर्मल फादर सफर फ्रॉम हीमोफीलिया, वेयर एज द सन ऑफ अ हीमोफीलिक फादर एंड अ नॉर्मल मदर वुड नॉट. एक ऐसा बेटा जिसकी मदर कैरियर है पर फादर नॉर्मल है उसको हीमोफीलिया हो जाता है, जबकि ऐसा सन सन जो कि हीमोफिलिक फादर से है और नॉर्मल मदर से है उसको नहीं होता. तो ऐसा क्यों होता है? बिकॉज अगर मदर कैरियर है तो उसके क्रोमोसोम सन में जाएंगे, और सन में एक ही क्रोमोसोम एक्स क्रोमोसोम होने पर भी अगर वो अफेक्टेड क्रोमोसोम है तो उससे बच्चे को बॉय को हीमोफीलिया हो जाता है. और वहीं पर जो नॉर्मल मदर हो और हीमोफिलिक फादर हो तो बच्चे को नहीं होता, बिकॉज जो हीमोफीलिया की जीन है वो एक्स लिंक क्रोमोसोम पे मिलती है. तो अगर कैरियर मदर है तो यानी कि केस होता है एक्स एक एक्स क्रोमोसोम पे उसके पास हीमोफीलिया की जीन है एक्स एच एक्स, एंड दूसरे तरफ उस फादर अगर नॉर्मल है एक्स वाई तो मदर कैरियर हो रही है उसके एक क्रोमोसोम पे एक्स एच होने की वजह से. जब उसका बॉय बेटे होंगे उनके दोनों कपल के बेटे हैं तो वो एक्स एच वाई यानी हीमोफिलिक सन होगा, और जो गर्ल होगी वो एक्स एक्स नॉर्मल होगी. पर वहीं पर अगर हम दूसरे केस में हीमोफिलिक फादर ले लें और नॉर्मल मदर ले लें तब क्या होगा? वहां पर हम देखते हैं वो बोल रहे हैं कि तब ट्रांसफर नहीं होगा, तब सन को हीमोफीलिया नहीं होगा. तो उसे भी बना के देखते हैं, नॉर्मल मदर है तो एक्स एक्स एंड फादर हीमोफीलिक है एक्स एच वाई. तो ये क्योंकि क्रिसक्रॉस इनहेरिटेंस का एग्जांपल है, सेक्स लिंक्ड इनहेरिटेंस का एग्जांपल है, तो गर्ल यहाँ पर गर्ल कैरियर हो जाएगी एक्स एक्स एच, और जो बॉय है उसमें क्योंकि मदर अपना एक्स क्रोमोसोम देती है फादर अपना वाई क्रोमोसोम देता है और वाई पे तो हीमोफीलिया की जीन नहीं होती है तो इसीलिए बॉय नॉर्मल रहेगा. तो आप दोनों क्रॉसेस बना के दिखा सकते हो और आपका आंसर सॉल्व हो जाएगा. तो आप दोनों केसेस बना देंगे एंड यू कैन शो दैट द बॉयज विल बी हीमोफिलिक इन इफ द मदर इज अ कैरियर, बट
If the mother is normal, then the boys will not be affected. Now name the type of immunity a baby is born with. आप कौन से किस इम्यूनिटी से कोई भी बच्चा जब जन्म लेता है तो वो उसके पास कौन सी इम्यूनिटी होती है जिसके साथ वो पैदा होता है. हाउ इट इज डिफरेंट फ्रॉम वन ही गेट्स फ्रॉम द अदर फ्रॉम द मदर्स मिल्क आफ्टर बर्थ. और वो इम्यूनिटी उसकी मदर्स के मिल्क से मिलने वाली इम्यूनिटी से अलग कैसे है. तो जो इम्यूनिटी जिसके साथ बेबी पैदा होता है या कोई भी पैदा होते हैं उनको बोलते हैं हम इननेट इम्यूनिटी. बाय बर्थ जो हमारे पास होती है, जो चार तरह के बैरियर्स हैं, फिजिकल केमिकल फिजिकल फिजियोलॉजिकल साइटोकाइन एंड सेलुलर बैरियर्स. तो द बेबी इज बॉर्न विद दीज इननेट इम्यूनिटी बैरियर्स बट इट इज डिफरेंट फ्रॉम द मदर्स मिल्क इम्यूनिटी बिकॉज मदर मिल्क के अंदर ह्यूमरल इम्यूनिटी होती है. उसके अंदर IgA इम्यूनिटी एंटीबॉडीज होती हैं. IgA एंटीबॉडीज क्योंकि पास कर सकती हैं थ्रू द सिक्रेटरी एंटीबॉडी हैं वो. सो वो कोलेस्ट्रॉम नाम के मिल्क में फर्स्ट मिल्क में मदर बेबी को देती है. नाउ नाइन्थ क्वेश्चन पे हम आ गए हैं. नेम एंड एक्सप्लेन इंटरेक्शन दैट इज सीन बिटवीन क्लाउन फिश एंड सी एनिमोन. क्लाउन फिश और सी एनिमोन के बीच में जो इंटरेक्शन उसे हमें एक्सप्लेन करना है. तो कमेंसलिज्म होता है पॉजिटिव एंड जीरो टाइप का इंटरेक्शन. ऐसी एनिमल को तो क्लाउन फिश से कोई फायदा नहीं होता बट क्लाउन फिश को एक हाइडिंग प्लेस मिल जाती है सी एनिमल्स के टेंटेकल्स में और वो अपने प्रिडेटर से बच जाती है. सो इट इज अ पॉजिटिव जीरो टाइप ऑफ इंटरेक्शन. और हमने इसके साथ एक और ऑप्शन क्वेश्चन दे रखा है. अपार्ट फ्रॉम द प्लांट एंड एनिमल माइक्रोब्स फ्रॉम परमानेंट बायोटिक कंपोनेंट इन द इकोसिस्टम. माइक्रोब्स भी इकोसिस्टम के परमानेंट कंपोनेंट होते हैं. व्हाइल प्लांट्स हैव रेफर टू एज ऑटोट्रॉफ्स एनिमल्स हेटरोट्रॉफ्स द वर्ड माइक्रोब रेफर टू. माइक्रोब्स को हम क्या बोलते हैं. हम बोलते हैं उनको डिकम्पोजर्स. एंड एज हाउ डू माइक्रो फुलफिल देयर एनर्जी रिक्वायरमेंट. सो दे आर आस्किंग अबाउट डिट्राइटस फूड चेन दैट इज DFC विच टेक प्लेस इन द टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम. जिस जो स्टार्ट होती है डिट्राइटस से देन उसको डिट्राइटिवोर खाते हैं देन इसके ऊपर माइक्रोब्स यानी डिकम्पोजर्स वर्क करते हैं देन एनर्जी एंड न्यूट्रिएंट और इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस में वो बदल जाते हैं. तो डिकम्पोजर्स को अपनी सारी एनर्जी डेड मैटर से मिलती है डिट्राइटस से मिलती है और वो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स को सिंपल ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस में बदलते हैं. कॉलम को आपको मैच करना है. रोजी को आप किससे मैच करेंगे. सो रोजी काउ इज मैच्ड विद द ह्यूमन अल्फा लैक्टलब्यूमिन. सो ए इज मैच विद टू. बी डाइप्लाज्मिड इज मैच्ड विद द एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमरफेशियंस. द आरएनए इंटरफेरेंस आरएनए आई इज मैच्ड विद मेलियोडेगानी इनकॉग्निशिया. एलाइजा टेस्ट इज मैच्ड विद एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन. सो आपको ये मैचिंग करनी थी. तो मैचिंग इज ए इज मैच्ड विद टू ए टू बी बी थ्री सी फोर ए टू बी थ्री सी फोर डी फाइव डी फाइव. स्टेट टू एडवांटेजेस ऑफ एपोमेक्टिक सीड्स टू अ फार्मर. फार्मर के लिए एपोमेक्टिक सीड का क्या फायदा है. अगर हम फार्मर के कोई भी ऐसी गुड क्वालिटी जीन जो डिजायरेबल जीन है उसको एपोमेक्टिक बना देते हैं तो वी ट्रांसफर इट्स जीन्स टू द वेजिटेटिव पार्ट्स और पार्ट ऑफ द प्लांट. एंड एपोमेक्टिक होने की वजह से इट विल नॉट गेट सेग्रीगेटेड इन द नेक्स्ट जनरेशन एंड इट विल गेट फिक्स्ड इन दैट प्लांट. And the farmer can grow that seed generation after generation, and the farmer can get benefit of that transformation of that gene, desirable gene. तो आपको ये plant के अंदर good qualities बढ़ाने में help करेगी apomictic बनाने की वजह से. And it also will
increase the economic benefit, gives the economic benefit to the farmer, and make it more efficient crop. Explain the characteristic feature of flower that facilitate pollination. पॉलिनेशन के लिए क्या क्या फीचर्स होने चाहिए फ्लावर में, ये पूछ रहा है क्वेश्चन. सो हमें पता होना चाहिए फ्लावर के अंदर नेक ट्री होनी चाहिए, अगर वो अट्रैक्टिव होना चाहिए, अगर उसको इंसेक्ट पॉलिनेटेड बनना है तो इंसेक्ट पॉलिनेटेड फ्लावर बहुत अट्रैक्टिव होते हैं, उनके अंदर नेक्टर होता है स्वीट, जिसकी वजह से इंसेक्ट उनके पास आते हैं और उनसे फ्लावर से वो नेक्टर लेने आते हैं और पॉलिनेशन करा देते हैं. दे शुड हैव द स्टिग्मा एंड वेल एक्सपोज एंड सो दैट दे शुड हैव एंथर्स ऑल्सो सो दैट नॉन स्टिकी एंथर्स शुड बी देयर. एंड यू कैन ड्रॉ एनी फ्लावर टू शो ऑल दीज अडेप्टेशंस. ड्रॉ स्कीमेटिक डायग्राम ऑफ इकोलाई वैक्टर PBR322 एंड उस पर ये सारी चीजें आपको मार्क करनी है. ओरी रीजन, आरओपी रीजन, एम्पीसिलिन रेजिस्टेंस जीन, टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन, रेस्ट्रिक्शन मैम H1 साइट एंड रेस्ट्रिक्शन इको R1 साइट, ये आपको मार्क करनी है. तो आप PB3R322 का डायग्राम बना सकते हैं, प्लाज्मिड है सर्कुलर, एंड उसका डायग्राम आप NCERT में से भी चेक करके बना लें. एंड ये सब चीजें उस पर लेबल करने को बोली हुई है, तो दैट यू विल बी लेबलिंग ऑन इट. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन हम सर देखेंगे. ड्रॉ लेबल डायग्राम व्यू ऑफ ह्यूमन मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम. ह्यूमन मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में आप टेस्टिस से शुरू करके एपिडाइडमिस, देन आप वास डिफरेंस एंड सेमिनल वेसिकल्स, प्रोस्टेट, बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड, यूरिथ्रा एंड पेनिस, इन सबको डायग्रामेटिक व्यू NCERT में गिवेन है, वो आप याद करके उन्हें बना लेंगे. इन डायग्राम्स का प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है, क्योंकि NCERT मोस्टली डायग्राम बेस्ड आपकी बुक है, हर छोटी छोटी चीज के डायग्राम्स उसमें गिवेन है, तो आपको वो डायग्राम थोरो होने चाहिए. एक्सप्लेन द कॉज ऑफ अ इन अ ह्यूमन टू हैव अ सेक्स क्रोमोसोम एज XXY इंस्टेड ऑफ XX और XY. ह्यूमन के अंदर अगर इस तरह से अरेंजमेंट हो गया क्रोमोसोम का, सेक्स क्रोमोसोम का, कि XXY आ रहा है, तो ये क्या कॉज हो सकता है उसका. द ह्यूमन इज सफरिंग फ्रॉम लाइन फिल्टर क्रोमोसोम, दैट इज द कॉज, एंड इट टेक प्लेस ड्यू टू द डिस्टर्ब्ड सेग्रीगेशन ऑफ एट द टाइम ऑफ एनाफेज. एनाफेज प्रॉपर नहीं हो पाता तो एनिप्लॉयडी हो जाती है, एंड वन लेस और वन मोर क्रोमोजोम गोज इन द गैमेट्स. एंड लाइन फिल्टर सिंड्रोम इज द कंडीशन विच इज गिवन XXY, उसमें दो एक्स क्रोमोजोम जाते हैं मेल में और एक वाई होता है. नेक्स्ट इज द पार्ट इज ऑफ 25th क्वेश्चन का बी पार्ट. व्हाट इज द ट्रू ब्रीडिंग लाइंस एंड दैट आर यूज्ड टू स्टडी इनहेरिटेंस पैटर्न ऑफ ट्रेट्स इन प्लांट. ट्रू ब्रीडिंग लाइंस किन्हों कहते हैं और इसको हम इनहेरिटेंस पैटर्न को स्टडी करने के लिए यूज करते हैं प्लांट्स में. ट्रू ब्रीडिंग लाइन आर दोज प्लांट्स विच आर होमोजाइगस फॉर एनी कैरेक्टर. किसी भी कैरेक्टर के लिए अगर कोई प्लांट होमोजाइगस है, कि दोनों क्रोमोसोम पे सेम कैरेक्टर मिल रहा है, तो उसे हम बोलते हैं ट्रू ब्रीडिंग प्लांट. बैक्यूलोवायरस, थ्री बेसिक फैक्ट्स दैट आर हाइलाइटेड इन मेंडेलियन लॉ ऑफ डोमिनेंस. तीन बेसिक फैक्ट जो लॉ ऑफ डोमिनेंस में दिए गए हैं वो क्या है. दैट द जीन्स विल बी प्रेजेंट इन द पेयर, पेयर में जीन आपकी मिलेंगी. एंड वन ऑफ द जीन विल बी डोमिनेंट ओवर द अदर.
एक जीन उनमें से डोमिनेंट रहेगी दूसरे पे, एंड द थर्ड पॉइंट इज द जीन द एलील्स विल सेपरेट ड्यूरिंग द गैमेट फॉर्मेशन. सो दीज आर द थ्री बेसिक फैक्ट्स. पहले तो द एलील्स फॉर एनी जीन, एलील्स फॉर एनी कैरेक्टर विल बी आर प्रेजेंट इन द पेयर इन एन इंडिविजुअल. देन आउट ऑफ दी एलील्स वन विल बी डोमिनेंट, अदर विल बी रिसेसिव. एंड द थर्ड पॉइंट इज दैट द वन दे विल सेग्रीगेट वाइल गैमेट फॉर्मेशन एंड ओनली वन एलील विल गो इन वन गैमेट. These were the three highlighted points. And then the baculovirus are the good example. The next question is, baculovirus good example है biocontrol agent के, justify करिए तीन reason देकर. तो बैक्यूलोवायरस क्योंकि बहुत ज्यादा स्पेसिफिक है, नैरो स्पेक्ट्रम वो रहते हैं, सिर्फ जो उनको उनके होस्ट है उन्हीं को वो किल करते हैं. तो जो दे आर द वायरसेस विच बिलोंग टू द न्यूक्लियो पॉलीहेड्रोसिस वायरस एंड दीज आर द नैरो स्पेक्ट्रम एंड स्पेसिफिक हो स्पेसिफिक टू देयर होस्ट, इनको वो अटैक करेंगे. तो बैक्यूलो वायरस डू नॉट हार्म द नॉर्मल प्लांट्स एंड नॉर्मल अदर इंसेक्ट्स विच आर पॉलिनेटर्स. दे आर ओनली गोइंग टू हार्म द फैमिली ऑफ द इंसेक्ट्स विच आर पेस्ट फॉर द कंसिडर्ड पेस्ट फॉर द क्रॉप्स एंड दे विल किल दोज पेस्ट. बैकिलो वायरस से अगर हम बायो कंट्रोल एजेंट की तरह काम करेंगे तो वो हमारे उन्हीं इंसेक्ट्स को किल करेंगे जो हार्मफुल हैं, और अच्छे वाले इंसेक्ट्स को वो कुछ भी नुकसान नहीं पहुंचाएंगे. अब इसका और में जो क्वेश्चन दिया हुआ है वो करेंगे. पेशेंट हैज सफर्ड फ्रॉम मायोकार्डियल इन्फार्क्शन और क्लॉट्स उसको हो रहे हैं. तो किसी पेशेंट को हार्ट अटैक हुआ है और उसकी नसों में क्लॉट्स हो रहे हैं, तो उसके ब्लड वेसल्स में, तो उसको एक क्लॉट बस्टर एंजाइम को देना पड़ेगा तो जो उसके क्लॉट्स को डायल्यूट कर दे. और किस माइक्रो ऑर्गेनिज्म से वो निकालते हैं वो आपको बताना है, और कौन सी एंजाइम की बात हो रही है वो आपको बताना है. सो हमें पता है क्लॉट बस्टर एंजाइम क्या है, स्ट्रेप्टोकाइनेज है एंड इट इज रिलीज फ्रॉम द स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरियम फ्रॉम द बायोटेक्नोलॉजी एंड दिस माइक्रोब्स इज यूज स्ट्रेप्टोकोकस टू रिलीज द स्ट्रेप्टोकाइनेज एंजाइम. नाउ वी विल बी रीडिंग द नेक्स्ट. वुमेन इज सफरिंग इज आर अंडरगोन अ किडनी ट्रांसप्लांट, बायो एक्टिव मॉलिक्यूलर ड्रग इज एडमिनिस्टर्ड टू अपोज द किडनी रिजेक्शन. तो वुमेन को एक बायो एक्टिव मॉलिक्यूल का ड्रग दिया गया, एडमिनिस्टर किया गया जो किडनी रिजेक्शन को बचा सके. जो कौन सा ड्रग, उसका मॉलिक्यूल का नाम क्या है, जो और किस माइक्रोब से वो निकाला जाता है. तो हमें दो क्वेश्चन पूछे हैं यहाँ पर. ये जिस वुमेन की किडनी ट्रांसप्लांट हुई है उसको कौन सा ड्रग दिया गया है, और वो ड्रग हमें कौन से माइक्रोब से लिया जाता है. तो हमें पता होना चाहिए इस केस में, किडनी ट्रांसप्लांट के केस में जो ड्रग यूज होता है वो इम्यूनो सप्रेसेंट ड्रग होता है, और वो इम्यून सिस्टम, उसका काम होता है इम्यून सिस्टम को रोकना, कम कर देना उसके एक्शन को. तो वो ड्रग होते हैं साइक्लोस्पोरिन्स. साइक्लोस्पोरिन्स आर प्रोड्यूस्ड फ्रॉम द ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम एंड ट्राइकोडर्मा इज अ फंगस, और उससे ही ये ड्रग निकाला जाता है, री इम्यूनो सप्रेसेंट की तरह काम करता है. तो हम ट्राइकोडर्मा का भी नाम दे देंगे और इम्यूनो सप्रेसेंट बता देंगे कि वो बनाता है. नेम द डिफरेंट टाइप ऑफ पॉलीमरेजेस इन यूकैरियोटिक सेल्स लाइक द रोल इन ट्रांसक्रिप्शन. तो आरएनए पॉलीमरेज़, आरएनए पॉलीमरेज़ सेकेंड, आरएनए पॉलीमरेज़ वन, आरएनए पॉलीमरेज़ थर्ड, ये सब है, और ये क्या क्या बनाती हैं उनके नाम भी आपको लिखने हैं. तो
दैट इज द क्वेश्चन. एनसीईआरटी में बता रखा है कि आरएनए पॉलीमरेज टू आपका एमआरएनए बनाती है, और आरएनए पॉलीमरेज वन आपके एटी एस आरआरएनए बनाती हैं, और आरएनए पॉलीमरेज थर्ड आपके एसएनआरएनएज बनाती हैं. तो डिफरेंट तरह की आरएनए पॉलीमरेज डिफरेंट मॉलिक्यूल्स बनाती हैं, आपको पता होना चाहिए. एंड नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज सेक्शन डी पे हम आ चुके हैं, केस स्टडी क्वेश्चंस. सो सेक्शन डी में सिकल सेल एनीमिया एक जेनेटिक डिसऑर्डर है जहां पर बॉडी प्रोड्यूस करती है अबनॉर्मल हीमोग्लोबिन, एंड हीमोग्लोबिन एस बोला जाता है उसको. रेड ब्लड सेल्स नॉर्मली तो फ्लेक्सिबल राउंड शेप के होते हैं, बट